हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल बेस्ट कॉर्नर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ नेचर वॉलपेपर शेयर कर रही हूं। नेचर की बहुत ही खूबसूरत सी ये इमेजेस हैं, तो वीडियो को फुल एंड तक वॉच कीजिए। अगर आप नेचर लवर हैं, आपको नेचर की इस तरह की इमेजेस पसंद है और वॉलपेपर्स पसंद है और आप अपने मोबाइल के लिए नेचर की बहुत ही खूबसूरत सी इमेजेस चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। इसमें से जो भी इमेज आपको पसंद आती है उसका स्क्रीनशॉट लेकर इनको आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर सेव कर सकते हैं। आप इनको व्हाट्सएप पे सेव कर सकते हैं और अगर टिकटॉक की वीडियोस में आप इस तरह की इमेजेस यूज़ करते हैं तो आप इन इमेजेस से टिकटॉक की वीडियोस भी बना सकते हैं। मेरी इस वीडियो से स्क्रीनशॉट लें और इन इमेजेस को आप टिकटॉक की वीडियोस में यूज़ कर लें। तो फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत सी कलेक्शन है, बहुत ब्यूटीफुल से ये व्यूज़ हैं जो आपके मोबाइल स्क्रीन पर बहुत ही खूबसूरत नज़र आएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरी इस वीडियो से स्क्रीनशॉट लेकर कोई ना कोई वॉलपेपर अपने मोबाइल स्क्रीन पर ज़रूर सेव करेंगे। और अगर इसी तरह के वॉलपेपर्स आपको पसंद है और भी आप देखना चाहते हैं इस तरह की वीडियोज़, तो आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। आपको बहुत बड़ी कलेक्शन मिलेगी नेचर वॉलपेपर्स की। इसके अलावा भी बहुत सारे वॉलपेपर्स की वीडियोस आपको मिलेंगी जिसमें आपको फ्लावर वॉलपेपर मिलेंगे, एनिमल्स, बर्ड्स वॉलपेपर, कलरफुल वॉलपेपर, एचडी वॉलपेपर हैं। तमाम वॉलपेपर्स बहुत ही खूबसूरत हैं, लेटेस्ट और न्यू हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे विजिट करके। मेरे चैनल पे आपको हर तरह के वॉलपेपर्स की वीडियोस मिलेंगी जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हैं, अमेजिंग वॉलपेपर्स हैं। तो आप ज़रूर मेरे चैनल पे विजिट कीजिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।